तो पानी सारा अंदर आने लग गया है। बाहर हो रही है बारिश बहुत गंदी, पानी आ रहा है टेंट के अंदर। यहाँ पर देखो ये बन गए अपने स्प्रिंग रोल्स। कैचिंग पावर तगड़ी है। तो हेलो गाइस, आई होप आप लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो आज की लोकेशन रहने वाली है अपनी यहाँ पे। तो लोकेशन आपने स्टार्ट में थोड़ा देख लिया होगा, थोड़ा बहुत अभी आप लोगों को दिखाएंगे यहाँ पे कि कैसा है लोकेशन। तो अभी पानी लाना है और टेंट लगाना है और अंधेरा भी हो रहा है, तो लेपर्ड का खतरा ज़्यादा रहता है जंगल में। तो कैंपिंग के लिए मेरे साथ अमित और मैं 2 लोग हैं यहाँ पर कैंपिंग करेंगे आज। डिओ कैंपिंग है। तो पहले टेंट लगा लेते हैं। बस टेंट अपना हो चुका है। तो आप एक काम करते हैं, सामान सारा अंदर रख लेते हैं और पानी लेके आते हैं। तो पहले रख लेते हैं सामान सारा। फुल मुझे पकड़ाते रहते रखते रहते हैं। तो गैस टेंट अपना लग चुका है, सामान सारा अंदर रख दिया है। तो आप देखते हैं आसपास में कोई स्रोत है तो पानी भी भर के लाते हैं। तो गैस बहुत ढूंढने के बाद एक स्रोत मिला है, तो छोटा सा है और यहाँ से पानी जा रहा है ऊपर से, अंदर से पता नहीं कहाँ से पानी आ रहा है। तो गैस ये आ रहा है पानी अंदर से, यहाँ से आ रहा है कहीं से, और यहाँ से जा रहा है नीचे को। तो अपना बॉनफायर जला लेते हैं। तो हमारे साथ अभी नए जुड़े हैं विक्की। तो भाई का घर ही क्लोज में पड़ता है, तो भाई कह रहा था मैं भी आऊँगा। तो ये हो गया विक्की, अमित और मुझे, तो आप लोग जानते ही हो। तो गैस अब कर लेते हैं चाय बनाने की तैयारी, फिर बनाएंगे खाना। तो तू पहले भी आया ना कैंपिंग में? बल्टा वाले में था ना? हाँ। तो भाई इससे जो पहले ब्लॉग आया था, तो विक्की भाई हमारे साथ वहाँ भी थे बल्टा वाले ब्लॉग में, जिसमें हमारी हॉरर कैंपिंग भी थी। पहले हमने जाते वक्त लेपर्ड देखा था। तो उसके बाद फिर हमारे साथ हुआ था वहाँ पे। तो हम लोगों ने देखा तुम्हारा रात के समथिंग कितना 11 या 1 बजे का टाइम था। तो हमारे टेंट के आसपास मूवमेंट हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि कोई चल रहा है। पहले तो हम लोग सोचे, हम ज़्यादा लोग थे तो हमें ये लग रहा था कि मतलब आसपास कोई, हमारे इस ग्रुप से 2 टेंट लगे हुए थे, ऐसा लग रहा था कि हमारे ग्रुप के कोई लोग मजाक कर रहे हैं, मतलब कि टेंट के आसपास घूम रहे हैं या वो कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर जब सब लोग हम शांत हुए तो तब पता चला कि टेंट के आसपास कोई घूम रहा है। और जो नदी की आवाज़ है, नदी में पानी नहीं था और ऐसा लग रहा था कि नदी बहुत तेज़ आ रही है और जैसे कोई बाहर से बोल रहा है।
तो उसके बाद सब लोग डर गए थे। तो मैंने वो ब्लॉग तो डाला है बट उसमें कुछ क्लिप गायब हो गई थी मेरी। उसके बाद मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी तो मैंने एडिटिंग की, अभी हाल ही में की है, तो इसी में डाली है मैंने। इससे पहला ब्लॉग है वो। बट ये था कि थोड़ा बहुत हम लोगों को घबराहट भी हो गई थी। तो वहाँ पे फिर उसके बाद मैंने वहाँ पे ये चीज़ बोली भी नहीं कि हमने ये चीज़ें देखी, ये चीज़ें हो रही है हमारे साथ, क्योंकि जो चीज़ें हम अगर बोलते हैं तो उस चीज़ में और ज़्यादा डर लगता है। तो वहाँ पे हम लोगों ने हॉरर कैंपिंग एक्सेप्ट नहीं की थी कि ऐसी हमारे साथ एक्टिविटी होगी। तो हम तो बस लेपर्ड था वहाँ पे, लेपर्ड हमने जाते वक्त देखा था। तो हम सोच रहे थे कि लेपर्ड ही आएगा, तो हम 1-2 बजे तक बैठ के अपना एंजॉय कर रहे थे कैंपिंग वगैरह। तो वहाँ पे हम लोगों ने देखा कि एकदम से हॉरर कैंपिंग बन गई। और कैंपिंग तो सीधे टेंट के आसपास मूवमेंट हो रही थी। तो अब नेक्स्ट कैंपिंग अगर देखेंगे, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो हॉरर कैंपिंग दोबारा फिर से हम वहाँ ट्राई करेंगे कैंपिंग करने के लिए। तो देखेंगे कि उस बार तो हम क्लिप अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाए, एकदम से हो गया सब कुछ। तो अगली बार अगर जाएंगे तो पूरा कैप्चर करके आपको लोगों को, हो सकता है कोशिश करेंगे कि अच्छी तरह दिखाने की कोशिश करेंगे। तो अपनी चाय भी लगभग बन ही चुकी है, तो पहले पी लेते हैं चाय। तो हमारे साथ ये हो गया कि हम कप लेके आए हैं 2 और बंदे हो गए 3। तो गैस इन दोनों को दे रहा हूँ इस पर चाय, और बर्तन 2 ही हैं तो मैं पीऊँगा इस पर। देखिए देखिए पाऊँगा, देखिए अच्छा तेरी छम छम बजेदी टूटियों गार्डन ले जू तन में, दिल जान सब कुछ दे जू तन में, दिल वाले बादलों में प्यार भरा से। खाने की तैयारी कर लेते हैं अपनी। मैदा अपना गुद गया है, तो अब इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। इसे रख देते हैं साइड पे। तो बस लड़के अपने अंदर सो गए। तो ये बारिश हो रही है अभी, बारिश की छींटे आवाज़ आ रहे होंगे बारिश की छींटे की। तो अब हम लोग जाएंगे अंदर। हम काट लेते हैं अपना प्याज। शिमला मिर्ची वाली हमारी घर की है, तो इसके अंदर का निकालना पड़ेगा। तो इसे काट लेते हैं पहले। तो भाई ये इतनी हल्की, अभी तो बारिश हो ही रही है बट उतनी नहीं, बट ज़मीन भी गीली हो गई पूरी। तो ये पूरी बारिश हो रही है। अगर बारिश और तेज़ होती है तो बहुत मुसीबत हो जाएगी, क्योंकि इसमें हमने देखा था मौसम साफ था तो बारिश तो लग ही नहीं रहा था। तो पता नहीं, अब देखते हैं रात में फिर बताएंगे आपको। तो गाइस ये देखो बाहर बहुत गंदी बारिश हो रही है, तो पानी ये सारा अंदर आने लग गया है। तो पता नहीं रात में और ज़्यादा तेज़ बारिश होगी तो पता नहीं ये टेंट झेल पाएगा नहीं झेल पाएगा। आज हम ये वाला टेंट लेके आए तो दूसरा टेंट लेके आना चाहिए था, तो मौसम लग नहीं रहा था बारिश का। तो गाइस बाहर हो रही है बहुत गंदी बारिश, तो पूरा टेंट हमारा पानी अंदर मारने लग गया है, क्योंकि ये वाला टेंट उतना वाटरप्रूफ नहीं है। तो मौसम लग नहीं रहा था बारिश का, तो इस वजह से। तो अब बना लेते हैं अपना मसाले बना लेते हैं। तो पहले इसमें डाल देते हैं तेल, पहले सुखा लेते हैं। थोड़ा देर इसमें ढक्कन लगा देते हैं, तैयार हो जाएगा। जल्दी कब जाए, पानी डालो इसमें, हो जाएगा। तो बस अपनी रोटी बन रही है।
भाई अमित अपना बेल रहा है। एक तो बाहर बारिश हो रही है और सिलेंडर से बेल, पिछले गैस कैन से हम बेलने में लगे हुए हैं, तो बाहर हो रही है बारिश। तो गाइस ये अपनी निंजा टेक्निक। एक तो गाइस हम कच्ची लाना भूल गए। पटल है। तो गाइस अपना बन गया है, तो अब बनेंगे स्प्रिंग रोल। बना लेते हैं ना। ये बन गए अपने स्प्रिंग रोल्स। तो गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस अभी हो रहा है रात के कितना हो रहा है टाइम? तो गाइस रात के हो रहे हैं 1:18, अगर दिख रहा है तो यहाँ पर ये दोनों बोल रहे हैं चाय बनाने के लिए। तो बनाओ भाई चाय। और बनाने को कोई तैयार नहीं है। चाय बाहर हो रही है बारिश बहुत गंदी, पानी आ रहा है टेंट के अंदर यहाँ पर देखो। तो गाइस चाय वाय कुछ बनने वाली है नहीं, तो एक काम करते हैं, तो अब हम लोग सो जाते हैं। वैसे भी रात के 1:30 हो गए। तो गाइस गुड मॉर्निंग। तो अभी टाइम हो रहा है अराउंड 8 साढ़े 8 का टाइम हो रहा है। तो बारिश हो रही थी तो इस वजह से हम पूरा सूट नहीं गए। तो लड़के उठते ही सबसे पहले पैकिंग कर रहे हैं, क्योंकि मौसम पूरा बारिश, फिर भरोसा नहीं है कि बारिश का फिर कभी भी हो सकती है। देख लो मौसम पूरा ऐसा हो रहा है। आग बुझ गई थी हमारी, तो सामान पैक हो गया। विकी कैसा लगा कैंपिंग में? मजा आया पूरी रात। मजा। तो मौसम क्या लग रहा है, बारिश हो सकती है। तो ये देखो गाइस मौसम अभी भी ऐसे ही हो रहा है। होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।